आज मैं शेयर कर रही हूँ बड़े बुजुर्गों द्वारा बताया गया देसी दवाई। यदि आपको सर्दी खांसी है तो हर दिन थोड़ा सा इसका सेवन करने से आपकी सर्दी खांसी छूट जाएगी। और यदि आपको सर्दी खांसी नहीं है तो इसका सेवन आप करते रहें, आपको सर्दी खांसी होगी नहीं। आपको यह देसी दवाई की रेसिपी पसंद आए तो आप अपने चैनल कुकिंग विद अमृता को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। देसी दवाई बनाने के लिए मैंने 100 ग्राम अदरक लिया है। अदरक को अच्छी तरह से धो लें। अब धोने के बाद अदरक को चाकू की सहायता से छील लें। इसका बस छिलका उतारना है। छिलके को आप फेंकें नहीं, इसको आप चाय बनाते समय यूज करें। चाय का स्वाद भी बढ़ जाएगा और अदरक के छिलके का यूज भी हो जाएगा। बाकी बचे अदरक का भी छिलका उतार लें। अब एक ग्रेटर लें। मैंने मीडियम साइज़ वाले ग्रेटर से अदरक को कद्दूकस किया है। मैंने अदरक को कद्दूकस किया है, लेकिन पहले के ज़माने में अदरक को कद्दूकस नहीं किया जाता था। इसे सिलबट्टे पे या खलबट्टे में अदरक को कूट लिया जाता था ताकि इसके रेशे-रेशे अलग हो जाएँ। आपको कूटना हो तो खलबट्टे या सिलबट्टे पे कूट लें या फिर इसे कद्दूकस कर लें। सारे अदरक को मैंने कद्दूकस कर लिया है। कद्दूकस करने के तुरंत बाद इसको बना लें, नहीं तो अदरक का कलर चेंज हो जाएगा। अब गैस पे एक पैन को गर्म होने रखें। पैन के गर्म होने पर इसमें 1 बड़ा चम्मच देसी घी डालें। यह देसी दवाई देसी घी में ही बनती है। इसे आप देसी घी में ही बनाएं। घी के मेल्ट होने पर इसे पैन में चारों तरफ फैला लें। अब इसमें कद्दूकस किए हुए अदरक को डाल दें। गैस का फ्लेम शुरू से लो टू मीडियम है। पलटे की सहायता से अदरक को चला लें। हमें इसे घी में भूनना है। अदरक पैन से चिपकने लगती है। पलटे की सहायता से अदरक को पैन से हटाते रहें। आप चाहें तो इसे नॉन स्टिकी पैन में भी बना सकते हैं। अदरक पैन से चिपकती रहती है, इसको पलटे की सहायता से हटाते रहें। अभी ये ज़्यादा चिपकने लगी है और लकड़ी वाले पलटे से हट नहीं रही। इस समय मैं लकड़ी वाले पलटे को हटाकर एक मेटल का बड़ा स्पून या फिर पलटा ले लेती हूँ और इसकी सहायता से जो बॉटम में अदरक चिपक गया है उसको हटा लेंगे। बॉटम से अदरक को हटाते भी रहें, साथ ही साथ बाकी बचे हुए अदरक को चलाते भी रहें ताकि अच्छे से भुन जाए। अदरक को हमें गोल्डन कलर होने तक या पानी ड्राई होने तक भूनना है। अदरक को भूनते हुए 8-9 मिनट हो चुके हैं। इसका पानी ड्राई हो गया है और इसका कलर भी गोल्डन हो गया है। आप गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। गैस बंद करने के बाद अब लास्ट में इसमें 1 छोटा चम्मच कुटी हुई काली मिर्च डाल देंगे। काली मिर्च मैंने दरदरा कूटा है। काली मिर्च को अदरक के लच्छे के साथ अच्छे से मिलाएं और ये देसी दवाई बनके तैयार है। इसमें नमक या चीनी कुछ भी ऐड नहीं करना है। अदरक भूनने का टाइम अदरक की क्वांटिटी और आपके गैस के फ्लेम के आधार पे कम या ज़्यादा भी हो सकती है। यह 2 हफ्ते आराम से चलती है। इस देसी दवाई को अपने खाने के साथ आधी छोटी चम्मच हर बार खाएं और सर्दी खांसी दूर भगाएं।